साथियों, साहित्य में एक बहुत ही शानदार प्रश्न पूछा जाता है, कुत्ते की पूंछ किसकी रचना है? यहाँ आपके सामने कुछ ऑप्शन दिए गए। तो अगर हम चित्र के माध्यम से देखें, तो आप देख पा रहे हैं कुत्ते की पूंछ कैसी है। तो देखो, ये जो चिन्ह, ये आकृति दिख रही है आपको इस तरह से। तो ये किसका चिन्ह होता है? राइट का चिन्ह होता है, यस। तो यस और कुत्ते को हम पालते हैं। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, कुत्ते की पूंछ यश का जैसा चिन्ह है और उसको हम पालते हैं, तो यशपाल, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ट्रिक के माध्यम से अच्छी अच्छी और नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद।